Hello everyone, you are welcome to NM Creative Learning channel. In this video, you are going to learn the sound of CH. आप जानते हो कि अगर हमें किसी वर्ड को करेक्टली प्रोनाउंस करना नहीं आता तो बहुत बेइज्जती होती है, क्योंकि इसीलिए तो कहते हैं कि करेक्ट प्रोनाउंसिएशन इज ए मस्ट। अगर आपको करेक्ट प्रोनाउंसिएशन नहीं आता तो आप रीडिंग नहीं कर पाएंगे, रीडिंग नहीं कर पाएंगे तो इंग्लिश भी आप सीख नहीं पाएंगे। तो इसलिए हमें किसी भी वर्ड को सबसे पहले कैसे बोला जाता है, क्या उसका उच्चारण होता है, ये सीखना जरूरी है। आज हम सीखेंगे साउंड ऑफ सी एच और टी सी एच। तो दोनों की साउंड क्या होती है? जैसे सी एच की साउंड च, श, क और टी सी एच की साउंड चा होती है। चैनल को सब्सक्राइब करिए इसी तरह की एजुकेशनल वीडियोस को पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। CHAIR चेयर, CHICK चिक, CH चिक, CHIN चिन, CH चिन। यहाँ पे CH की साउंड क्या है? च। चीज, CHEESE CH च, चीज। CH से साउंड क्या है? ये चा की। CHIPS चिप्स, CH की साउंड क्या है? च। CH की साउंड है च, तो इसलिए चिप्स। CHOP चॉप, ऐसे काटने को चॉप कहते हैं। CH च। BENCH बेंच, CH च। बीच, BEACH समुद्र के किनारे को बीच कहते हैं, तो CH च। मार्च, मार्च का मंथ होता है MARCH, CH च। TEACH पढ़ाना, टीचर आपको पढ़ाते हैं। टीच, तो यहाँ पे CH की साउंड क्या है? च। चलिए कुछ और वर्ड देखते हैं। HATCH हैच, TCH च। PATCH पैच, TCH की साउंड च। SCRATCH स्क्रैच, TCH च। ETCH H, TCH की साउंड के च। STRETCH स्ट्रैच, तो TCH च। DITCH डिच, TCH च। HITCH हिच, TCH च। STITCH स्टिच, TCH च। ट्विच, TWITCH ट्विच। अब नेक्स्ट वर्ड है नॉच, NOTCH नॉच, TCH की साउंड क्या है? च। ब्लोच, BLOTCH ब्लोच, TCH की साउंड क्या है? च। क्लच, CLUTCH क्लच। HUTCH हच, TCH की साउंड क्या हुई? च, हच। CRUTCH क्रच, TCH च, क्रच। इन ऑल दीज वर्ड्स CH की साउंड है क। जैसे हम इसको प्रोनाउंस करेंगे एंकर, कैमिलियन, केमिस्ट्री, मैकेनिक, स्कूल। क्या है यहाँ पर साउंड? क। CH की साउंड क। इनमें श, शैंडलियर, शेफ। यहाँ फिर दोबारा का है मुस्टैच, पिस्टैचियो, जो पिस्ता होता है ना ड्राई फ्रूट्स में, उसको पिस्टैचियो बोलते हैं। वॉशिंग मशीन, मशीन, CH श। अब यहाँ पर इसकी साउंड चा है। बीच, बेंच, ब्रांच, चेन,
चेयर, चीता, चेरी, चेश, चेस्टनट, चिकन, कॉकरोच, काउच, केचप, किचन, मैच, ऑस्ट्रिच, पीच, स्विच, टीचर, वॉच, विच, याट। इसमें CH साइलेंट ही है, याट इसको प्रोनाउंस करते हैं। ये तो आपने देख ही लिया है कि TCH के साउंड में T साइलेंट रहता है और CH की साउंड चा होती है। स्नैच, ये वर्ड्स आपने अभी पढ़े भी हैं। स्नैच छीनना, डिच खाई, ये खोद खोद के खाई बना रहे हैं। मैच, माचिस की तिल्ली को मैच कहते हैं। स्केच, आप पेंसिल से किसी भी चीज़ का स्केच बनाते हैं। विच, जो जादूगरनी होती है उसे विच कहते हैं। स्ट्रेच, ये स्ट्रेच कर रही है, यहाँ से फोल्ड होके यहाँ फोल्ड होगी, स्ट्रेच खींचना। इच, खुजलाने को इच कहते हैं। फेच, लाना यानी कि जाना और फिर लेके आना। नोच, ये नोच है, इसमें जो यहाँ पर है ये नोच है। स्क्रैच, खुरचना, यहाँ से इसने 3 फिंगर से ऐसे खुरचा ऐसे करके, ओके, उसे कहते हैं स्क्रैच। चलिए इसमें देखते हैं कि विच पिक्चर हैज द साउंड CH। चेयर, और ट्री में तो नहीं है। एंड नेक्स्ट इज टीच और मून, तो टीच में करेक्ट चा की साउंड है। चिक और कार, इन दोनों में चिक, इट हैज CH साउंड। बेंच, टेबल, बेंच हैज द साउंड ऑफ CH। नेक्स्ट में हमें करेक्ट करना है करेक्ट राइट वर्ड को। बीच, तो बीच में आप देख रहे हैं कि CH है, और बेंच, बेंच में भी CH की साउंड चा है और पिक्चर भी सही बनी हुई है। आई होप कि अब आप CH और TCH की साउंड में कभी भी मिस्टेक नहीं करेंगे, और आपको डेली रीडिंग करना है 1 पैराग्राफ की, तभी आपका प्रोनाउंसिएशन इम्प्रूव होगा। इसी तरह की और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना है, नहीं तो वीडियो मिस हो जाएगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो।